साउंड इफेक्ट सर्च कर रहे हैं वायरल और पॉपुलर मेम्स ढूंढ के अपने वीडियो को और भी बेहतरीन करना चाहते हैं, और वो भी कॉपीराइट फ्री। तो चलिए मेरे साथ आपको दिखाता हूँ कि कैसे आप अच्छी वेबसाइट पे अच्छे मेम्स कैसे डाउनलोड करेंगे। ओके गाइज, आ गए अपनी ब्राउज़र पे और वेबसाइट का नाम है इंडियन मेम्स टेम्पलेट्स। तो पहले टाइप करते हैं इंडियन मेम टेम्पलेट्स और हमारे सामने पहले ही साइट ओपन हो जाती है। ओके, देखिए यहाँ पे पहले ही साइट ओपन हो चुकी है। उस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही आपके सामने दिख जाएगा बहुत से यहाँ पे वायरल और पॉपुलर मेम्स है। यहाँ पे जो भी आपको चाहिए वहाँ पे आपको क्लिक करना है। नीचे आपको डाउनलोड का ऑप्शन भी मिल जाता है। और अभी नेक्स्ट है memes.co.in। memes.co.in, यहाँ पर भी आपको वैसे ही पॉपुलर और वायरल मेम्स मिल जाएंगे। ओके, देख सकते हैं यहाँ पे कितने सारे हैं। बस सर्च करना है आपको। यहाँ पे मैं सर्च कर रहा हूँ ब्लैक चाइल्ड लाफिंग इन कार। ओके, यहाँ आ जाएगा, आ गया देखिए। और इस पर आपको क्लिक करते अभी नेक्स्ट आते हैं मिक्स किट। ये बहुत अच्छी एक वेबसाइट है जहाँ पे आपको साउंड इफ़ेक्ट्स, स्टॉक म्यूज़िक, वीडियो टेम्पलेट्स बहुत सारे मिल जाएंगे। यहाँ पे साउंड इफ़ेक्ट में जाते हैं। ये वीडियो टेम्पलेट्स है, आफ्टर इफेक्ट वगैरह। ये देखिए सब एनिमेटेड है, यहाँ पे एडिट करके हो जाता है। यहाँ पे आएंगे अभी साउंड इफ़ेक्ट्स पे, तो बहुत से आपको साउंड इफ़ेक्ट्स मिल जाएंगे। नेचर में जाते हैं, नेचर में जाते ही आपको रेन वाइज नेचर रेन, नेचर हीट, लाइट रेन लूप, रेन एंड थंडर स्टॉर्म। ओके गाइस, like, share and subscribe our channel.